बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। देखो भाई, आज का जो टॉपिक है और जो मौजू लिया है वो बेहतरीन जड़ी बूटी है। आयुर्वेद में बहुत सी ऐसी जड़ी बूटियां हैं जो इंसान के रोग, कैसा भी रोग हो, वो ख़त्म कर सकती है अल्लाह के हुक्म से। पहले तो ये जान लो आप, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला किसी का मोहताज नहीं, तमाम चीज़ अल्लाह की मोहताज है। इंसान के दिल के अंदर उस मालिक और खालिक का यकीन होना बहुत ज़रूरी है। जब वो उस मालिक पर विश्वास और भरोसा रखेगा तो इंशाअल्लाह उसे जड़ी बूटी फ़ायदा देगी, 100% फ़ायदा देगी इंशाअल्लाह। क्योंकि अल्लाह तबारक ताला ने इस ज़मीन पर इंसानों के लिए ऐसी ऐसी चीज़ उगाई है जो इंसान सोच भी नहीं सकता। न इंसान ने उनके लिए सिफारिश करी खुदा से, अल्लाह ने पहले ही इंतजाम करके भेज दिया। देखो भाई, कितनी कमाल की चीज़ है। उस मालिक और खालिक को याद रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए हमको? अल्लाह तबारक ताला ने कुरान मजीद के अंदर सूरह यूसुफ में इरशाद फरमाया नुके हर एक इल्म वाले से बढ़कर एक इल्म वाला है। और हम भी आज देख रहे हैं जो आयुर्वेद का ज्ञान दे रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हम भी इंशाअल्लाह जो भी हमारे पे आता है हम भी इंसानियत को दे रहे हैं। क्योंकि अल्लाह के नबी की हदीस है कि तुम में सबसे बेहतरीन बंदा वो है जो सबसे ज़्यादा इंसानियत की मदद करता हो। वो किसी भी लाइन से है, मैं ये नहीं बोलता आयुर्वेद के, किसी भी लाइन से है। जिस लाइन में भी वो काम करता है उस लाइन का इल्म बांटेगा तो अल्लाह उसकी मदद करेगा। तो हमने आज भाई जो जड़ी बूटी ली है, आज पहले देख लो आप इसको। देखो कितनी बेहतरीन जड़ी बूटी है भैया, कितने बारीक बारीक दाने हैं इसके। सरसों का दाना मोटा होता है और इसका बहुत बारीक। इस जड़ी बूटी का नाम है भाई खूब कला। ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। अगर आप यकीन करोगे तो आपके हज़ारों लाखों रुपए बचा सकती है और इंसान की ज़िंदगी बचाने पर यह कादिर है। अल्लाह तबारक ताला का अगर हुक्म है तो इंशाअल्लाह ज़िंदगी बचाएगी उसकी। आयुर्वेद में ऐसी ऐसी जड़ी बूटियां हैं मेरे भाई जो इंसान की ज़िंदगी बचाने पर कादिर है। अल्लाह ने उन्हें हुक्म दे रखा है और वो इंसानों की परेशानियां दूर करती हैं अल्लाह के हुक्म से। तो ये खूब कला कितनी बीमारियों में काम करती है, आज पहले सुन लो मेरे भाई। सबसे बड़ा फायदा तो इसका ये है, जिसको आयुर्वेद में सबसे ज़्यादा जो यूज होती है तो टाइफाइड में यूज करते हैं इसको। जिसको टाइफाइड बुखार है और वो तरह तरह की दवाई खा के परेशान हो गया हो, कभी इस डॉक्टर के कभी उस डॉक्टर के, मुझे ऐसे बंदे मिले हैं मेरे भाई, आप यकीन करो या ना करो। जो इतनी इतनी दवाइयाँ सुबह को भी लग रहे इंजेक्शन, शाम को भी इंजेक्शन लग रहे, मगर मसला नहीं हल हो रहा। मगर अल्लाह के हुक्म से ये आपका मसला हल कर देगी। इसको लेना कैसे है उसको, टाइफाइड वाले के लिए पहले देख लो भाई कैसे लेना है इसको। ऐसे 2 या 3 ग्राम, 2 ग्राम गेड़ लेना भाई। क्योंकि मुझे पता है इसकी तासीर गर्म है, क्योंकि मैं हर चीज़ पर रिसर्च करता हूँ। बहुत से कहते हैं भाई 3 से 4 ग्राम गेड़ लो, बाकी तो मैं तो कहूँगा आपको 2 ग्राम गेड़ो, क्योंकि 2 ग्राम बेहतरीन काम करेगी। इंसान के शरीर के अंदर ऊर्जा पैदा करेगी, ताकत पैदा करेगी एकदम। क्योंकि आज साइंस ने तहकीक की है
सबसे ज़्यादा ताकत जो लगती है इंसान की बोलने पर लगती है, बात करने पे, सबसे ज़्यादा ताकत। मगर ये कमाल की चीज़ है, जिससे टाइफाइड बुखार है, पुराना बुखार है, वो एक चुटकी ऐसे लेके दूध में, एक गिलास दूध, पहले इसको हल्की सी फ्राई दान में गेर के भून लेना हल्की सी, फिर उसमें एक गिलास दूध गेर देना और 3 मुनक्के गेर देना बीज निकाल के, और एक इंजीर गेर देना, और उसको अच्छी तरह पका के जब वो आधा गिलास रह जाए तो जब ठंडा हो जाए उसको छान के उसको बंदे को पिलाओगे तो इंशाअल्लाह उसका टाइफाइड बुखार ख़त्म हो जाएगा, और जो कमजोरी है उसके अंदर वो भी ख़त्म हो जाएगी। कुछ दिन लेने के बाद पहले दिन से फ़र्क लगना शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह। आप देखोगे सुबह को और शाम को इसकी डोज सुबह शाम लोगे तो इंशाअल्लाह आपका मसला ख़त्म हो जाएगा। और दूसरा, जिस भाई को नज़ला और खांसी या अस्थमा में भी बेहतरीन लाभ करता है, वो भी एक चुटकी पानी में गेर के ऐसे उबाल के इसको पिएगा तो इंशाअल्लाह उसमें फ़ायदा देगा। और जो हमारे फेफड़ों पे बलगम जमा है, जो निकल नहीं रहा किसी चीज़ से भी, तो इंशाअल्लाह ये खूब कला कमाल की चीज़ है, इसका नाम ही खूब कला, यानी कि कला कर देती है ये बेहतरीन मेडिसिन है मेरे भाई, अगर आप यकीन करोगे। तो अगर आप पानी में गिर के पका के पियोगे तो इंशाअल्लाह जो हमारे फेफड़ों पे बलगम जमा है उसको भी ये निकाल देगी अल्लाह के हुक्म से। और चेहरे के लिए बेहतरीन है, चेहरे के लिए, चेहरे को तरोताज़ा रखेगी बिल्कुल, कोई फुंसी दाना वाना ख़त्म अल्लाह के हुक्म से। इतनी ज़बरदस्त चीज़ है मेरे भाई ये, आप यकीन करो। और जिस भाई को भूख ना लगती हो, देखो कितने कमाल है इसके, कमाल तो इसके बहुत है मेरे भाई, आप बस यूज करो फिर देखो इसके कमाल, आप दूसरे भाई को आप खुद बताओगे। फिर इसकी मसूरी आप खुद करोगे, इतनी ज़बरदस्त चीज़ बताई भाई। अगर किसी भाई को भूख ना लगती हो, वो भी पानी में पका के लेगा तो इंशाअल्लाह उसका लीवर भी एक्टिवेट होगा और भूख भी लगेगी। और जो आंतों में हमारे दिक्कत आ रही है, आंतों में सोलिंग आ रही है या हल्का फुल्का जख्म है, अल्लाह के हुक्म से उसको भी ख़त्म कर देगी, इतनी बेहतरीन चीज़ है। मैंने इसके बड़े बड़े कमालात देखे हैं मेरे भाई, आप यकीन करो। अगर किसी भाई को घबराहट हो रही हो, मैंने इसका ये कमाल भी बहुत ज़बरदस्त कमाल देखा है। अगर किसी भाई को घबराहट हो रही हो तो एक चुटकी ऐसे, इसको ऐसे भी खाएगा, पानी भी पी सकता है, इतनी कमाल की चीज़ है ये। आप देखोगे 2 या 3 मिनट के अंदर उसकी घबराहट खत्म हो कर देगा अल्लाह तबारक व हुक्म से। मगर कोई भी जड़ी बूटी बताए पहले अपने डॉक्टर से सलाह करें, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है थोड़ी। और किसी भाई को उल्टी ना रुक रही हो, उसको ये पानी में पका के दोगे उसको तो इंशाअल्लाह उसकी उल्टी भी रुक जाएगी अल्लाह के हुक्म से। इसके बड़े कमाल है मेरे भाई, अल्लाह तबारक ताला ने हमको ये नेचुरल चीज़ अता फरमाई है। आप यकीन करो इन जड़ी बूटियों पर, उस मालिक और खालिक की बनाई हुई चीज़ों पर। वो मालिक कह रहा है मेरी बनाई हुई चीज़ों पर गौर व फिक्र करो। तो गलती तो हमारी है मेरे भाई, उस मालिक की गलती नहीं है, उस मालिक और खालिक और परमात्मा की गलती नहीं है, गलतियाँ हमारी है मेरे भाई। हम अपनी गलती को एहसास करें, हम हाँ भाई गुनहगार हैं। जब इंसान अपने वो गुनहगार समझेगा, जब भी तो गलती वो अपने को गलती मानेगा। और जब वो अपनी गलती को गलती नहीं मान रहा, अपने गुनाह को गुनाह ही नहीं मान रहा, कहाँ से फिर उसकी माफ़ी तलाफ़ी होगी मेरे भाई। हम सीखें भाई
और दूसरे भाई को भी सिखाएं। ये इतनी ज़बरदस्त चीज़ है। टाइफाइड में भी इसको बेहतरीन लाभ करता है। टाइफाइड के अंदर ये आप कमाल, मैंने ऐसे ऐसे बंदों को दिया है ये, जो सालों से डॉक्टर की दवाइयाँ खा खा के थक गए, बस भागने पे ही है, जिस्म का दर्द हर बुखार बस ऐसा चढ़ गया बुखार, दवाई खा ली फिर ठीक, फिर अटका ऐसे होने लगा। मगर ये इसने ये कमाल की चीज़ है मेरे भाई। एक 2 चुटकी ऐसे गेर के, ज़्यादा मत गेरना, 2 या 3 2 ग्राम गेरो मेरे से, तो इसको ऐसे दूध में गेर के और 3 मुनक्के गेर के, एक इंजीर गेर के पियोगे तो इंशाल्लाह उसका टाइफाइड बुखार जड़ से निकाल देगा। इसका एक कमाल और बताऊंगा मैं दूसरी जड़ी बूटी के साथ, इंशाल्लाह वो भी वीडियो हमारी आ जाएगी आपके पास। वो भी कमाल है नुस्खा। ऐसे बंदों को दिया है मैंने वो, जो इतनी इतनी दवाइयाँ सुबह को भी शाम को भी इंजेक्शन लग रहे हैं मगर उसका बुखार नहीं जा रहा। मगर जब यो दिया, मैंने कहा गारंटर शुदा बात है, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह को हाजिर और नाजिर करके कह रहा हूँ, आप पीतो ही आपको उसके कमाल दिख जाएंगे, पीते ही। वो भी इंशाल्लाह मैं जड़ी बूटी दिखाऊंगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी मेरे भाई। आप इसका यूज करो, ये बेहतरीन टॉनिक है मेरे भाई, खूब कला इसकी और तहकीक करो आप, अपने हकीम से अपने डॉक्टर से सलाह करो इसके बारे में, ये कितनी ज़बरदस्त चीज़ है। ठीक है भाई, अपना अपना अपने माँ बाप का ख्याल करना, क्योंकि आपके माँ बाप अल्लाह तबारक ताला ने बहुत बड़ी चीज़ बनाया आपके लिए, इम्तिहान की चीज़ बनाया मेरे भाई। जिसने अपने माँ बाप की खिदमत करी वो दुनिया में भी सुखी रहेगा और आखिरत में भी सुखी रहेगा। नहीं तो मेरे भाई यहाँ भी धक्के भरेगा और वहाँ भी धक्के, कहीं रास्ता नहीं मिलेगा। आप देखना जिसने अपने माँ बाप की नाकदरी करी वो दुनिया में ही धक्के भर रहा है, हालत ख़राब उस बंदे की। तो इंशाल्लाह हमारी वीडियो अगर आपको बात अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना और सब्सक्राइब करना, और दूसरी जड़ी बूटी के साथ फिर पेश होंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।